आप सबकी आवाज मेरी आवाज है और हम सबकी आवाज अब देश की आवाज बनेगी। आज वो खुलकर हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के संविधान ने, मान्यवर साहब श्री काशीराम जी के आंदोलनों ने और आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी के संघर्षों ने हमें वो ताकत दी है कि आज हमारी आवाज दबाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।